الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میرے عزیز سامعین درس قرآن مجید میں آپ سبھی کا تہ دل سے خیر مقدم ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے آپ سبھی لوگ؟ الحمدللہ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ اچھی رہیں, خوشحال رہیں, دنیا اور آخرت دونوں میں آپ کو اللہ تعالیٰ کامیابی اور کامرانی عطا کرے. آمین, جزاک اللہ خیرا. سو درس قرآن میں کون سی سورہ چل رہی ہے؟ سورہ قصص. کنٹینیو کرنے کے لیے تیار ہیں؟ کس آیت سے آج کنٹینیو کیا جائے؟ 61 آن ورڈز. ٹھیک ہے, تو بغیر کسی تمہید کے ہم لوگ آیت نمبر 61 سے اسٹارٹ کرتے ہیں. اس کے پہلے کا مضمون آپ کو پتا ہے, اور جن کو بھول گیا ہے وہ یوٹیوب پر دیکھ لیں. سو آیت نمبر 61 از اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. افمن وعدناہ وعدا حسنا فہو لاقیہ کمن متعناہ متاع الحیاۃ الدنیا. بھلا وہ شخص جس سے ہم نے اچھا وعدہ کیا اور وہ اس وعدے کو پا لینے والا بھی ہے, اس شخص کے جیسا ہو جائے گا جسے ہم نے دنیاوی زندگی کے ساز و سامان دے دیا ہو. ثم هم یوم القیامت من المحضرین پھر وہ قیامت کے دن گرفتار کر کے حاضر کیے جانے والوں میں سے ہوگا. تو یہاں پر کس شخص کی بات ہو رہی ہے اور کن لوگوں کو کمپیئر کیا گیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے دو طرح کے لوگوں کو کمپیئر کیا ہے یہاں پر, کہ ایک وہ ہے جو نیکی کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ کو اس کے ساتھ وعدہ ہے, اس کے اللہ تعالیٰ نے ایمان کے بدلے اس کے نفس کو خرید لیا ہے, جنت کے بدلے میں جنت دے گا اس کو, تو اس کے ساتھ اچھا وعدہ ہے. اور دوسرا وہ ہے کہ جو دنیا میں بہت کچھ دیا گیا ہے. تو اللہ تعالیٰ دونوں کو کمپیئر کر کے کہہ رہے ہیں کہ کیا دونوں ایک جیسے ہیں یا دونوں کا انجام ایک جیسا ہو جائے گا؟ ایسا بالکل بھی نہیں ہے, بلکہ ایک ہے جس کے ساتھ اچھا وعدہ ہے, اللہ تعالیٰ اپنا وعدہ نبھائے گا, اور اللہ سے بہتر اللہ سے سچا وعدہ کرنے والا کون ہے؟ تو وہ اس کو عزت ملے گی جس نے اللہ کی آیات کی کتاب اللہ کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالا. اور دوسرا وہ ہے جو گرفتار کیے ہوئے میں سے حاضر ہوگا, یعنی اسے دنیا دے دیا گیا تھا. دنیا اس بات کا ثبوت ہرگز نہیں ہے کہ اللہ اس سے راضی ہے تو دنیا میں چیزیں ملی ہیں, مال و دولت, حسن و جمال, آرائش و زیبائش, یہ بالکل بھی اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہے اس لیے دنیا دیا ہے, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے وہ تو گرفتار ہوا میں سے ہوگا, جو مطلب مجرم کی طرح حاضر کیے جائیں گے. کہاں مومنین کی وہ شان کی, مومنین کو شاہانہ انداز میں بہت ہی عزت کے ساتھ فرشتے مطلب اللہ کے سامنے پیش کریں گے, اور کہاں مجرموں کی طرح ہتھ کڑی اور بیڑیوں میں لپٹے ہوئے پیش ہوگا. دونوں کی پیشی میں بہت ڈفرینس ہوگا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں
हरगिज़ भी दोनों बराबर नहीं हैं, और जो जो अल्लाह की बात मानते हैं अल्लाह का उनके साथ बहुत अच्छा वादा है और अल्लाह उनका वादा पूरा करेगा, बड़ी इज्जत के साथ अल्लाह के सामने खड़े होंगे। और जो लोग अल्लाह की बात नहीं मानते उनके साथ अल्लाह ताला इज्जत देने का कोई वादा नहीं करता, बल्कि मुजरिमों की तरह बेड़ियों में हम लपेट कर पेश किए जाएंगे, ये वादा करता है। وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ، جس دن اللہ انہیں پکارے گا اور کہے گا کہاں ہے میرے وہ شریک جن کا تم زعم رکھتے تھے۔ تو جب سب گیدرڈ ہوں گے، اب یہاں پہ شرک کی مذمت بہت شان کے ساتھ آئے گی چند آیات میں، تو اللہ تعالیٰ ان سے جو لوگ مشرک تھے، جو اللہ کے ساتھ اور لوگوں کو بھی ایسوسیٹ کرتے تھے پارٹنرز، تو اللہ تعالیٰ ان سے پوچھیں گے کہ تم کہاں ہیں جن کو بڑا ظلم تھا تمہیں کہ بخشوا دیں گے، شفاعت کریں گے، ان کے جھنڈے تلے بخشش ہو جائے گی اور نجات مل جائے گی، کہاں ہیں وہ، کہاں ہیں؟ اللہ تعالیٰ پوچھے گا ان سے۔ قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين اغوينا، تو کہیں گے وہ لوگ جو عذاب کے فیصلے کے مستحق ہو چکے ہوں گے، اے ہمارے پروردگار یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہم کو گمراہ کیا تھا۔ اغوائنا ہم کما اغوائنا، تو وہ جواب میں کہیں گے ہم نے انہیں گمراہ کیا جیسے ہم خود گمراہ ہوئے تھے۔ تبرانا الیک ما کانوا ایانا یعبدون، ہم تیرے سامنے اظہار برات کرتے ہیں، یہ ہماری پرستش تو نہیں کرتے تھے۔ تو جو لوگ فالوورز تھے، بلائنڈ فالوورز، وہ کہیں گے کہ اللہ پاک ہم کو ہمارے لیے سزا کا جو حکم ہو چکا ہے ان کو تو پکڑیے، گمراہ کرنے والے ہمارے لیڈرز تھے، تو جن کو بلائنڈلی فالو کرتے تھے، جو انہیں مس گائڈ کر رہے تھے، ان کو پکڑانا چاہیں گے اور کہیں گے انہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا، یہ بڑے مجرم ہیں۔ تو جنہوں نے، جو لیڈرز ہیں گمراہی کے، جنہوں نے باقیوں کو گمراہ کیا تھا، وہ کہیں گے کہ ہم خود ہی گمراہ تھے تو تمہیں گمراہ کیا۔ کہنے کا مطلب ہم اپنی مرضی سے گمراہ تھے تو تمہاری بھی اپنی مرضی پوری تھی، ہم نے تمہیں بلایا تھا رونگ کی طرف، کھینچ کے نہیں لے گئے تھے، اور تمہیں غلط چیز کی طرف لبیک کرنا تمہاری اپنی چوائس تھی، تو مت بھولے بنو ابھی، اور تم اپنی مرضی سے غلط کی طرف آئے ہو، گمراہی کی طرف آئے ہو، شرک کی طرف آئے ہو۔ پھر وہ اعلان برات کر دیں گے، یعنی ہم مطلب وہ کہیں گے ہم ان کو اپنی پرستش کی طرف تھوڑی بلاتے تھے، ہم نے کب کہا تھا کہ ہماری مکمل اطاعت کرو، ہم نے نہیں کہا تھا، لیکن یہ ان کی خواہش نفس خود ہی یہی تھی، آسانی ڈھونڈتے تھے کہ کوئی جھنڈا مل جائے جس کے نیچے اپنا پار لگ جائیں، تو بلائنڈلی فالو کیا ہے نا، ایسے ہی تو بھولے بن کے تو بلائنڈلی فالو نہیں کر لیا، عمل نہیں کرنا چاہتے تھے، محنت نہیں کرنا چاہتے تھے، نفس پہ اپنے کوئی قدغن نہیں لگانا چاہتے تھے، پورے نفس کو کہ ہوائے نفس جو ہے وہ پورا اس کو پورا کر لینا چاہتے تھے، اور ان سب کے ساتھ چاہے جیسے عمل ہو بس یہ جھنڈے تلے آ جاؤ، بس تمہیں بخش دیا جائے گا، اور اللہ معاف کرے کہ کیسے کیسے عقائد ہوتے ہیں اولیاء کے متعلق کہ وہ ہٹ اور ضد لگا کے بیٹھ جائیں گے اللہ کے ہاں کہ جب تک میرے مریدین کو نہیں بخشا گیا ہم جنت میں نہیں جائیں گے، ان اللہ و ان الیہ راجعون۔ تو اس دن وہ کیا کہیں گے، ہم نے تھوڑے ان کو اپنی پرستش کی طرف بلایا تھا، یہ ان کے پاس اپنی چوائس تھی، اپنی چوائس سے ہمارے پیچھے آئے تھے، تو ہماری طرف سے تو اعلان برات ہے، ہم نہیں ان کے ذمہ دار ہوں گے، وہ سب کے طوطے اڑ جائیں گے کہ ان کے ہی وجہ سے تو ہم بڑے آسرے میں تھے کہ یہ بخشوا لے جائیں گے، اور آج یہاں پہ سین کچھ اور ہی کریٹ ہو گیا، پھر کچھ بھی نہیں بچے گا، اب بہت دیر ہو چکی ہوگی۔ وکیل ادو شرکا اکم، اور ان سے کہا جائے گا کہ اب تم پکارو اپنے شریکوں کو، فدعوہم فلم یستجیبوا لہم، تو وہ انہیں پکاریں گے لیکن وہ انہیں کوئی جواب نہیں دیں گے، ورأوا العذاب، اور وہ دیکھ لیں گے عذاب، لو انہم کانوا یہتدون، کاش وہ ہدایت پائے ہوئے ہوتے۔ پھر وہ جو لیڈرز اور فالوورز سب تھے ان سے کہا جائے گا اللہ کے ساتھ جن کو تم نے شریک کیا تھا اب ان کو پکارو، اتنے حواس باختہ رہیں گے کہ پکارنا بھی شروع کر دیں گے، کوئی جواب ہی نہیں آئے گا،
अल्लाह के अलावा जिसको भी पुकारा गया उसकी क्या हकीकत वहाँ बचेगी, चाहे वो फरिश्तों को पुकारा गया हो, चाहे रसूलों को, चाहे औलिया को, चाहे पत्थर को, चाहे मिट्टी को, किसी को भी, चाहे सूरज को, किसकी क्या मजाल रहेगी कि वहाँ पे उसका कोई पावर हो। पावर तो उस वक्त सिर्फ अल्लाह के हाथ में होगा, तो कोई जवाब नहीं आएगा। और अल्टीमेट क्या होगा कि वो अब समझ जाएंगे कि बस सिवाय अजाब में जाने के वो उनको सामने होगा अजाब, वो समझ जाएंगे कि जहन्नम के अलावा कोई जगह नहीं है अब हमारे जाने की। कहा गया काश कि ये हिदायत पाए हुए होते। जहाँ कहीं लव आया है उसको बहुत गौर करें, क्योंकि अभी ज़िंदा हो के हम पढ़ेंगे ना, उन्हें जिंदा रह के पढ़ेंगे। और जो वो लव आया है काश ना, तो वो जो हसरत है वो अभी दिन नहीं आया है, अभी पढ़ेंगे, गौर करेंगे, तो वो दिन आने से पहले पहले वो काम नहीं करेंगे जो बाई से हसरत बन जाने वाला है। अल्लाह ताला बचाए और तौहीद पर जिंदा रखे, तौहीद पर फौत करें। वयोम युनादी हम फ़याकूल माज़ा अजबतुम अल-मुरसलीन, और जिस दिन अल्लाह उन्हें पुकारेगा और पूछेगा कि तुम लोगों ने क्या जवाब दिया था रसूलों को। फ़ामियत अलैहिम अल-अंबाउ यौमइज़िन फ़हुम ला यतसाअलून, तो अंधी हो जाएंगी उन पर तमाम खबरें उस दिन, फिर वो एक दूसरे से पूछ भी नहीं सकेंगे। अल्लाह ताला अब एक सवाल करेंगे उनसे कि रसूल तो भेजा गया था तुम्हारे पास, रसूलों को क्या जवाब दिया था तुमने। यानी वाई मिन उम्मतिन इल्ला खलाफी है नज़ीर, सूरह फातिर सूरह नंबर 35 आयत नंबर 24, कि कोई उम्मत ऐसी नहीं जिसमें हमने खबरदार करने वाला नहीं भेजा। यानी हर नेशन में कोई ना कोई रसूल भेजा गया है, कोई नबी भेजा गया है। तो अल्लाह ताला कहेंगे कि मैसेज तो डिलीवर कर दिया गया था रसूल के ज़रिए, ज़रा आप ये बताओ कि जब रसूल तुम्हारे पास हक लेकर आए थे तो तुमने जवाब क्या दिया था। तो लोग जो वहाँ पे जो नाफरमान यानी ये मुशरिकों की बात ही हो रही है, तो वो जो मुशरिकीन होंगे वो उनके मुतालिक एक मंज़र खींचा गया है यहाँ पर कि उस दिन सारी खबरें उन पर अंधी हो जाएंगी। कहने का मतलब अब जितनी दास्तानें थीं वो हवा हो चुकी होंगी, उनको वो इतनी हवास बाख्ता हो चुके होंगे कि कोई दलील भी ना बन पड़ेगी, वो सही और गलत कुछ भी बोलने की पोजीशन में उस वक्त नहीं होंगे। सारी न्यूज़ उन पर ब्लाइंड हो चुकी होगी, सब कुछ उनकी याददाश्त से महव हो जाएगा, सारे ऐश भूल जाएंगे, सारे रसूलों के साथ खिलाफ़ जो प्लानिंग्स करते थे सब भूल चुके रहेंगे। मतलब कुछ सूझ नहीं पाएगा उनको कि हम क्या जवाब दें इस बात का, क्योंकि वो जब ये जवाब देंगे कि हमने रसूलों की नहीं मानी थी तो शामत तो होनी की रहनी थी। तो रसूलों के साथ जो मुशरिकीन बिहेवियर रखते हैं और वो उन्हीं के लिए जो दलील है ना, तो इसलिए वो कुछ भी जवाब नहीं देंगे और सब जैसे महव हो जाएगा। जब इंसान बहुत ज़्यादा खौफ में होता है तो वेल नोन चीज़ भी उसे याद नहीं आती है, तो उस वक्त उनकी मेमोरी वैनिश हो चुकी होगी, लिहाजा वो कुछ भी जवाब नहीं दे पाएंगे। और एक दूसरे से कोई चीज़ नहीं आती रहती नॉर्मल हालात में, तो एक दूसरे से कानाफूसी करके इंसान जान लेता और जवाब दे देता है, लेकिन वो इतना ज़्यादा आउट होंगे मेंटली कि वो एक दूसरे से पूछ भी नहीं सकेंगे। मतलब उनका हौसला ही खो चुका होगा, वो समझ जाएंगे अपनी तो शामत ही है। तो इस तरह हवास बाख्ता हो चुके होंगे। फ़ामा मन ताबा व अमना व अमिल सालिहन फ़असान यकून मिन अल मुफ्लिहीन, तो जिसने तौबा की और ईमान लाया और नेक अमाल किए तो उम्मीद है कि वह फलाह पाने वालों में से होगा। अब देखिए नाफरमानों का अंजाम बताया जा रहा है, खौफ वाली बातें हैं, मुशरिकों के अंजाम की बात है। तो सिर्फ यहाँ पर सिर्फ गम ही गम नहीं है, होप भी है। अल्लाह ताला होप दिला रहे हैं, कोई भी गुनाह हुआ हो, चाहे शिर्क हुआ हो, कोई बात नहीं, तौबा जिसने कर ली, फिर ईमान ले आया और अपने अमाल की इसलाह कर ली, उसके लिए कोई मसला नहीं है, वो अभी भी फलाह पाने वालों में हो सकता है। इंसान जब सुन रहा है तो ज़िंदा है ना, अभी से अपने अमाल को बदल ले, अभी से अपनी इसलाह कर ले तो फलाह पाने वालों में हो जाएगा, वो कामयाब हो जाएगा, चाहे उसकी हिस्ट्री में कितने साल उसने शिर्क किया हो और ईमान के बहुत कम दिन ही उसे मिले, डजेंट मैटर। अल्लाह ताला इस तरह से नहीं देखता, जब कोई ईमान लाता है तो पूरे पीछे के गुनाह ज़ीरो हो जाते हैं।
وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ, और आपका रब पैदा करता है जो चाहता है और मुंतखब कर लेता है जिसे चाहता है. مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ سُبْحَانَ اللَّهِ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ, जबकि उनको कुछ भी इख्तियार नहीं, अल्लाह पाक है और बहुत बुलंद है इससे जो ये लोग शिर्क करते हैं. मतलब मुशरिकों का एक ये भी एतराज़ रहता था ना कि ये मक्का और ताइफ की बस्तियों में यही एक मिले थे. माज़ाल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये एतराज़ रहता था कि यही एक मिले थे, यतीमी में परवरिश हुई है जिनकी, और इधर उधर जूतियाँ पटखाते फिरते हैं. माज़ाल्लाह, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये भी सुनाया जाता था. तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला का चुनाव है रिसालत, रसूल बनाना किसी के अपने अमल का वो मतलब रिजल्ट नहीं है, किसी की दुआओं का नहीं है और किसी की मर्ज़ी का नहीं है कि हमारी बस्ती से हो, हमारे हमारी कौम से हो, मैं खुद हूँ या कौन किस लायक है, इसमें किसी का राय के बराबर भी दखल नहीं है. सूरह हज के आयत नंबर 85 में है ना, अल्लाह यस्तफी मिनल मलाइकत रसूलुम व मिनन नास, अल्लाह चुनता है रसूलों को मलाइका में से भी और लोगों में से भी. मलाइका में से भी आपको पता है कि अल्लाह ने रसूल चुन लिया है, रसूल का मतलब पैगाम पहुंचाने वाला, और जिब्रील अमीन को अल्लाह ने चुना है कि पैगाम रसानी का काम ये करेंगे. उनकी अर्दली में बहुत बड़ी जमात फरिश्तों की पैगाम रसानी का काम करती थी. तो ये अल्लाह का चुनाव है कि मलाइका में से वो रसूल खुद चुनता है और इंसानों में से. इंसान अपनी कोशिश से विलायत तक पहुँच सकता है, अल्लाह का वली बन सकता है, लेकिन अपनी कोशिश से अपनी मर्जी से रसूल नहीं बन सकता है. तो अल्लाह ताला जवाब दे रहे हैं कि अल्लाह का चुनाव, तुम कौन होते हो, तुमको कुछ भी इख्तियार नहीं, अल्लाह इख्तियार करता है रसूलों को, और अल्लाह इस बात से बहुत बुलंद है जो तुम शिर्क करते हो. यानी तुम हमारे रसूल की दावत को नहीं मान रहे हो तो तुम शिर्क में ही रह गए, और तुम्हारे शिर्क से अल्लाह बेजार है और बहुत पाक है उससे कि तू अल्लाह के साथ कोई पार्टनर्स हो और अपने काम में वो किसी से हेल्प ले. फरबुक आलमातिकुन्नु सुदूरुहुम वमा युलनून, और आपका रब खूब जानता है जो कुछ छुपाते हैं उनके सीने और जो कुछ जाहिर करते हैं. وَهُوَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ, और वही है अल्लाह, उसके सिवा कोई माबूद नहीं. لَهُ الْحَمْدُ فِي الْأُولَى وَالْآخِرَةِ, उसी के लिए हमद है दुनिया में भी और आखिरत में भी. وَلَهُ الْحُكْمُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, और उसी का हुक्म है और उसी की तरफ तुम सब लौटाए जाओगे. अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला खूब अच्छी तरह से जानता है जो तुम दिखाते हो, जाहिर करते हो और जो कुछ सीनों में छुपाए रहते हो. यानी तुम्हें रसूल के नहीं मानने की वजह ये नहीं है कि तुम उसे पहचाने नहीं हो, बल्कि जो बता रहे हो कि तुम्हें मिले थे रसूल बनने के लिए, या कोई और जो बहुत सारे हुज्जतें कर रहे हो, कट हुज्जती वो दिखा रहे हो, दिल में क्या है वो भी अल्लाह जानता है. दिखा क्या रहे हो वो तो जान ही रहा है और लोग भी जान रहे हैं, लेकिन दिल में क्या है वो अल्लाह जानता है. कि मकसद ये नहीं है कि तुम्हें पसंद नहीं आया, मकसद कुछ और है तुम्हारा. और इसी सूरह में हम लोग तफसील से जान चुके हैं कि उनका टॉप ऑफ ऑल ये मसला था कि उनका उनको उनकी जो पोजीशन थी, फाइनेंशियल पोजीशन थी, वो उनको लगता था ख़राब हो जाएगी, उनकी उनकी लीडरशिप उनसे छीन जाएगी. तो ये कहीं ना कहीं आना थी और अपनी बड़ाई थी जो उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे सादिकुल मस्दूक के ज़ुबान से पेश किए जाने वाली बात भी मान नहीं रहे थे. अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो तो अल्लाह है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं, इलाह सिर्फ वही है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं, और उसी की हमद है दुनिया में भी और आखिरत में भी, पहले भी और बाद में भी, सिर्फ उसी की हमद है. दुनिया में तो हम जानते हैं कि हमद मुख्तलिफ़ तरीक़े से होती है, और आखिरत में फरिश्ते अल्लाह ताला की हमद करेंगे, और जब मोमिनीन कामयाब और कामरान हो जाएंगे तो सिर्फ अल्लाह ही की तो हमद तस्बीह करेंगे, और उसी तस्बीह के तराने कहते हुए तो जन्नत में दाखिल होंगे. और फिर जन्नत में जाने के बाद और कोई इबादत बचेगी नहीं, इबादत का वक्त ख़त्म हो चुका होगा, लेकिन ये हमद तस्बीह हमेशा रहेगी जन्नत में भी. तो अल्लाह ही की हमद है यहाँ पर भी, वहाँ पर भी. और अगर इंसान पूरे के पूरे इंसान और जिन्न मिलकर अल्लाह की हमद करना छोड़ दें, तब भी अल्लाह अपनी ज़ात में महमूद है,
अलहमीद है और वो तारीफ़ किया हुआ है अल्लाह की बेशुमार मखलूक जिसको कदन हम शुमार नहीं कर सकते, वो सब उसके हमद में हैं। और अल्लाह की हमद क्यों करें, क्यों माने? क्योंकि उसी का हुक्म तो है, हुक्म देने का इख्तियार उसी को है, और इसलिए भी कि मरजा वही है, हमें लौटना उधर है। तो हमें इस बात की फ़िक्र करनी चाहिए ना कि हमें जहाँ जाके अपनी रिपोर्ट सबमिट करनी है वहाँ पे अपना इमेज अच्छी बने, तो उसके लिए उसको पहचानें, उसकी हमद तस्बीह करें। قل رأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة، आप कहिए क्या तुम लोगों ने गौर नहीं किया कि अगर अल्लाह तुम पर रात मुसल्लत कर दे हमेशा के लिए क़ियामत के दिन तक, मन इलाहुन गैरुल्लाह यातीकुम बिदिया अफला तस्मऊन, तो कौन माबूद होगा अल्लाह के सिवा जो तुम्हारे लिए रोशनी लाए, क्या तुम सुनते नहीं? قل رأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة، आप कहिए क्या लोगों ने ये कभी नहीं सोचा कि अगर अल्लाह तुम पर हमेशा के लिए दिन ही कायम कर दे क़ियामत तक, मन इलाहुन गैरुल्लाह यातीकुम बिलैलिन तस्कुनून फी अफला तुबसिरून, तो कौन माबूद है अल्लाह के सिवा जो तुम्हारे लिए रात लाएगा जिसमें तुम आराम कर सको, तो क्या तुम लोग देखते नहीं? अब अल्लाह ने अपनी दो मखसूस नियमतों का ज़िक्र करके इंसान कि जज्बाती अपील की है कि अभी तो समझ जाओ कि तौहीद की तरफ तुम्हें क्यों बुलाया जा रहा है। सिर्फ दो नेमतें रोज़ाना, ये दोनों अल्टरनेट हमारे दरमियान आती रहती है बट हम गौर नहीं करते हैं। अल्लाह ताला कह रहे हैं अच्छा तुम गौर करो, मतलब ये हम लोग को खुद से सोचना चाहिए, नहीं सोच रहे, अल्लाह ताला सोचने पर हमको बिल्कुल मजबूर कर रहे हैं। तुम सोचो कि अगर अल्लाह ताला हमेशा के लिए तुम पर रात कर दे, हमेशा के लिए रात करने, आज साइंस एडवांस हो चुकी है, हम बहुत अच्छी तरह समझ सकते हैं कि अगर ये अर्थ जो अपनी एक्सिस पर रोटेट कर रही है, ये रोटेट होना बंद हो जाए तो आधे खित्ते अर्ज़ी पे अप्रॉक्स रात ही रह जाएगी। और भी बहुत सारे अल्लाह तारे के पास तरीके हैं कि कब कैसे रात रह जाएगी, सूरज को ही दूर कर दे, जैसे तारे रात में टिमटिमाते हैं, इतना छोटा सा दिखे इतनी दूर चला जाए सूरज, हाँ फिर हमेशा के लिए रात हो जाएगी। अल्लाह ताला अपने पूरे सिस्टम में एक ज़रा सा फ़र्क कर दे तो हमेशा के लिए रात रह जाएगी। तो अल्लाह ताला कह रहा है अच्छा बताओ, तो तुम्हारे जो महबूब जिनको पार्टनर्स एसोसिएट करते हो हमारे साथ, उनमें से कोई के पास इतनी ताकत है, चाहे वो बड़े बड़े साइंटिस्ट का ग्रुप क्यों ना हो, कि वो तुम्हारे लिए दोबारा रोशनी ले आए, क्या तुम सुनते नहीं? नबी तुम्हें पुकार रहा है अल्लाह की तरफ, तुम सुनते नहीं, बहरे हो, गौर नहीं करते। फिर इससे कंट्रास्ट बात कही कि कभी तुम सोचते क्यों नहीं भाई कि अगर अल्लाह ताला तुम्हारे लिए हमेशा ही दिन कायम कर दे क़ियामत के दिन तक, दोनों बाद में क़ियामत के दिन तक कह दिया, मतलब इट्स क्वाइट ईजी फॉर अल्लाह सुबहान व तआला टू डू सो, क़ियामत तक रात रह जाए या क़ियामत तक दिन रह जाए, क्वाइट ईजी फॉर हिम ना। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि दिन हमेशा ही दिन रहे और रात नहीं आए तो तुम आराम कैसे करोगे? तस्कुनून अफ़ीए कह देना बिलैलिन तस्कुनून अफ़ीए, रात जिसमें तुम आराम करते हो। तो रात होना, अंधेरा होना आराम करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है, अंधेरा नहीं होता तो इंसान आराम नहीं महसूस करता। इसी तरह हमारी साइकोलॉजी, हमारी फ़िलोसफ़ी भी डिज़ाइन हुई हुई है, तो हम उसी हिसाब से ऑपरेट होते रहते हैं, तो आराम कैसे करेंगे? अब एक बात और गौर करिए, अभी मॉडर्न जो हम रूटीन फॉलो कर रहे हैं कि रात में जागते हैं जमगादड़ों की तरह और सुबह देर तक सोते हैं। कुरान बार बार फितरत की तरफ बुला रहा है, रात आराम करने के लिए है और सुबह को अल्लाह का फजल तलाश करने के लिए, लेकिन लोग फितरत पे आते नहीं हैं और अपने घर के बहुत सारे मसाइल को हर वक्त बयान करते रहते हैं। फितरत पे वापस आए मसाइल बहुत सारे हल हो जाएंगे, बरकत की शिकायत रहती है, बरकत इन द सेंस रिस्क में तंगी रहती है, अरे रात में सो सुबह उठो और सुबह का काम ज़्यादा, कम देर काम करके ज़्यादा प्रोडक्टिविटी होती है और रात में कम देर सो के ज़्यादा बॉडी कंफर्ट में जाती है। सुबह उसको रात में 3 घंटा सोएंगे तो सुबह 6 घंटा सोएंगे तो भी वो आराम नहीं मिलेगा, क्यों नहीं मानते? फितरत की बात, फितरत ये कहती है।
रात कुरान ने बार बार बहुत मुख्तलिफ पैराए में इस बात को समझाया है कि रात सोने के लिए है, आराम के लिए, और दिन एक्टिव रहने के लिए। अब इससे उल्टा करेंगे सेहत भी ख़राब रहेगी, घर में बरकत भी नहीं रहेगी, तमाम तरह की नहूसतें रहेंगी, फिर उसके बाद सबसे कहते रहेंगे कि अब क्या बताएं, बड़ी परेशानी है, बड़ी परेशानी है। फितरत पे वापस जाओ, अल्लाह ताला कह रहे हैं रात आराम के लिए, तो रात में सोए और अर्ली नाइट में सोए। हमारे नबी की सुन्नत है, कितनी मतलब हाईली रिकमेंडेड सुन्नत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईशा के बाद करना पसंद नहीं करते थे, मतलब कि आप समझ लीजिए आज के टाइम के हिसाब से 9 बजे सो जाना है। कोशिश गंदे को हंस रहे हैं लोग ये हो गए हालत हम लोग के रूटीन की, ये हालत है। मतलब फितरी बात पे हंसी आती है और गैर फितरी बात पे मुतमईन है। तो आप चाहें तो रूटीन चेंज कर सकते हैं और बैकग्राउंड के लोगों को वजह बनाना बंद करें। थोड़ा सा अभी 6 महीना आपका रूटीन लोगों को पता चल जाएगा, जल्दी सो जाती हैं, फिर नहीं वो फ़ोन करेंगे आपको और नहीं आएंगे आपके डोर पे। थोड़ा सा टाइम लगेगा, थोड़ा सा, जैसे जैसे लोगों को पता चल जाएगा कि आप फितरत पे हैं और जल्दी सोती हैं, जल्दी उठती हैं, नहीं डिस्टर्ब करेंगे बाद में लोग। अभी हम लोगों को, फैमिली को, रिश्तेदारों को, पड़ोसियों को रीज़न देना बंद करें। हम अपनी रूटीन को अपने से सही करने का एकदम पक्का अहद करें अपने आप से और करना शुरू कर दें, इंशाल्लाह सब अच्छा हो जाएगा। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर हम सारे हमेशा के लिए दिन कर दें, सूरज को ऐसी पोजीशन पे ला दें कि पूरे ही वो मतलब ग्लोब लिट रहे, और या दोनों तरफ सूरज लगा दें, या तो तुम जहाँ पे रहते हो उस तरफ ज़मीन के रोटेशन को रोक दें, पूरे टाइम रोशनी रहेगी, तुम आराम कैसे करोगे? क्या तुम सोचते नहीं, क्या तुम्हें दिखता नहीं है? अच्छा देखिए, जब जिक्र आया था कि अल्लाह ताला तुम पर हमेशा के लिए दिन मुसल्लत कर दे, तो उसका आखिरी फिक्र था अफला तस्मऊन, तक क्या तुम सुनते नहीं। और जब दूसरी आयत में ये आया कि हमेशा के लिए रात जब आया कि हमेशा के लिए दिन कर दे, तो आखिरी फिक्र आया अफला तुबसिरून, क्या तुम देखते नहीं। यानी जब अंधेरे वाले टाइम पे नहीं कहा गया देखते नहीं, अंधेरे में देखोगे कैसे? हाँ, और उसमें कहा गया सुनते नहीं, अंधेरे में सुनाई तो पड़ता है ना। और जब कहा गया कि दिन कर दे हमेशा के लिए, तो कहा कि क्या तुम देखते नहीं, कितनी रोशनी में तो तुम्हें दिखाई पड़ना चाहिए ना। अपनी आंखों का इस्तेमाल करो, अपने कान का इस्तेमाल करो, ऑल 5 सेंसेस को यूटिलाइज करो और अपना कंक्लूजन निकालो और हिदायत पर आ जाओ। ममिन रहमत والنهار علی تسکنو فی ہے ولی تب تغو انفت لی بلے الکم تشکرون، اور اس کی رحمت کے مظہر میں سے ہے کہ اس نے تمہارے لیے رات اور دن بنائے تاکہ رات میں تم آرام کر سکو اور دن میں اللہ کا فضل تلاش کرو اور تاکہ تم ان نعمتوں کا شکر ادا کرو۔ یعنی اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ ہم اس کا شکر کریں اور اس کی نعمتوں پر غور کریں۔ ये रात और दिन का आना जाना इतनी बड़ी नियमत है, अगर अभी आपको रियलाइज़ हो गया तो दिल की गहराई से शुक्र करें, जब सोने जाएं शुक्र करें, जब सुबह को उठें शुक्र करें। तो ये हर एक चीज़, हम अल्लाह की इतनी सारी नियमतों से मालामाल हुए रहते हैं हर लम्हा, लेकिन शुक्र की तरफ तवज्जो नहीं करते। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि रात और दिन अल्टरनेट अल्लाह ने बनाए हैं दोनों चीज़ के लिए, कि तुम्हें आराम भी भरपूर मिले, फिर दिन हो जाए तो फिर तुम भरपूर तरह से अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करो। फ़ज़ल तलाश करना यूजुअली किस माना में आता है? रोज़ी तलाश करना। तो ध्यान रहे, ये जो रोज़ी बाजी है ना, ये अल्लाह का फ़ज़ल है, आपके मेहनत की कमाई नहीं कहा गया कुरान में उसको, ये अल्लाह का फ़ज़ल है। क्योंकि कितने ही लोग बहुत बहुत मेहनत करके दिन दिन भर भी शाम को कुछ भी नहीं कमा पाते ना, बैठे रहते हैं दुकान पर, कोई आया नहीं, मेहनत तो किया बट मिला कुछ नहीं। अल्लाह का फ़ज़ल है, तो जिसे मिल रहा है वो ये ना समझे कि मेरी मेहनत का फल है, नहीं नहीं, रोज़ी रिज़्क अल्लाह का फ़ज़ल है। कुरान ने हमेशा उसको फ़ज़ल ही कहा है, तुम्हारे हाथ की कमाई नहीं कहा है। किस चीज़ को हाथ की कमाई कहा है? आमाल को। जो हमारे हाथ की कमाई है वो हमारे आमाल हैं, अच्छे या बुरे। وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ، اور جس دن وہ انہیں پکارے گا اور وہ پوچھے گا کہاں ہے وہ میرے شریک جن کا تم کو زعم تھا۔
وَنَزَعْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا اور ہم نکالیں گے ہر امت میں سے ایک گواہ فَقُلْنَا هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ پھر ہم کہیں گے کہ تم اپنی دلیل پیش کرو فَعَلِمُوا أَنَّ الْحَقَّ لِلَّهِ تو وہ جان لیں گے حق تو اللہ ہی کی طرف سے ہے وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ تو گم ہو جائے گا ان سے وہ سب کچھ جو افترا وہ کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ شرک کی مذمت اور توحید کی دعوت بہت زوردار طریقے سے دی ہے ان پوری آیات میں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم سے جب اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ وہ تم جو شریک بنائے تھے وہ تم سے کہاں ہے, تمہیں بڑا زوم تھا نا کہ تمہیں بخشوا لیں گے. تو بہت طرح شرک کرنے میں بہت سے فارمز ہیں نا شرک کے. تو کچھ کو کہتے ہیں, کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ سفارش کر کے ہم بخش دیے جائیں گے, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پلٹنا ہی ہمیں اس خدا کی طرف ہے. تو سب مختلف جو شرک ہے وہ سب جو بھی زوم تھا کہ تم اس دن نجات پا جاؤ گے وہ کہاں ہیں میرے ساتھ, جن کو تم نے شریک کیا تھا وہ کہاں ہیں. پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم پھر ایک گواہ تمہارے درمیان لے کر آئیں گے. اب یہ گواہ کون ہوگا بھائی, آپ ہی لوگ بتائیں گے؟ جی نہیں, سورہ کون بتائے گا؟ تم میں سے ایک گواہ لے کر آئیں گے ہر امت کا. ایگزیکٹلی, ہر امت کا رسول وہاں پر پروسیکیوشن وٹنس کی حیثیت سے, ایک سرکاری گواہ کی حیثیت سے کھڑا کیا جائے گا. کیونکہ اپنی نیشن کو جو سب سے بیسکلی جو تعلیمات جو کسی نے دعوت پہنچائی ہے وہ رسول ہے. پھر اکثر مفسرون کا تو یہی کہنا ہے کہ یہ رسول کی ہی بات ہو رہی ہے. بعض مفسرون یہ کہتے ہیں کہ ہر دور کے دعوی حق بھی گواہ کی طرح پیش کیے جائیں گے. بہرحال سورہ نساء کے آیت نمبر 41 سے اس موضوع پر ایک کلائمیکس والی آیت ہے. فَقَيْفَ فَإِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا بس تمہارا کیا حال ہوگا اس دن جب ہم ہر امت میں سے گواہ لے کر آئیں گے اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو ان کے خلاف گواہ بنا کے کھڑا کریں گے. گواہی والی بات جہاں پہ ہوئی ہے یہ سب سے سخت بات ہے جس پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کو عبداللہ ابن مسعود سے سنتے سنتے زارو قطار رونے لگے تھے. تو اللہ تعالیٰ جہاں پہ مطلب ہر نیشن کا گروپنگ کی جائے گی, ساری امتیں کھڑی ہوں گی, ان کے سامنے سامنے ان کا رسول کھڑا کیا جائے گا عدالت کے پروسیڈنگس کے لیے. پورے عدالتی کارروائی ہونی ہے. تو اب وہاں پہ رسولوں کو ان کے فرنٹ میں لا کے کھڑا کیا جائے گا کہ آپ نے پیغام پہنچا دیا تھا, آپ کو کیا لگتا ہے رسول گواہی دے لیں گے؟ عظیم الشان سطح پر رسول گواہی دے لیں گے سبھی رسول, انہوں نے سب نے بے کم و کاست پہنچا دیا تھا. پھر امت سے پوچھا جائے گا کہ ان کے میسج کا کیا ریسپانس دیا تھا آپ نے. پھر پھنسنے والے ہیں باقی لوگ جو اس سے رسول کی دعوت پر کان نہیں دھرتے تھے, سیریس نہیں ہوتے تھے, وہ پھنسنے والے ہیں. سارے رسول تو گواہی دے لیں گے کیونکہ کوئی بھی خیانت نہیں کی انہوں نے اللہ کے پیغام رسانی میں. اب جو امت نہیں مانی فیلئر ان کا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ پوری عدالتی کارروائی ہوگی. اللہ تعالیٰ کہیں گے ٹھیک ہے تم اپنی دلیل پیش کرو. تو جس کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوگی کہ ہم نے اچھے کام کیے وہ کہاں سے پیش کرے گا؟ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ جان لے کہ حق اللہ ہی کی طرف سے ہے اور گم ہو جائے گا جو کچھ افترا کرتے تھے, یعنی اللہ کے ساتھ جو رانگ اور فالس پارٹنر سے ایسوسیٹ کیے گئے تھے وہ سب گم ہو چکا رہے گا. وہ چاہے بڑے سے بڑے ولی ہوں, ایون رسول ہوں, ایون فرشتے ہوں, کوئی بھی وہاں پر آئے گا نہیں بچانے کے لیے تو سب گم ہو جائے گا اور خسارہ انہیں واضح ہو جائے گا کہ اب تو خسارہ ہی خسارہ ہے. اللہم لا تجعلنا منہم. یہ توحید اور شرک کی مفصل بحث کے بعد قارون کی چھوٹی سی سٹوری ہے. آیت نمبر 76, ان قارون کان من قوم موسیٰ, یقیناً قارون موسیٰ علیہ السلام کی قوم ہی سے تھا. فبغى علیہم, لیکن اس نے ان کے خلاف سرکشی کی. وآتیناہ من الکنوز ما ان مفاتحہ لتنوء بالعصبۃ اولی القوۃ, اور اس کو ہم نے اتنے خزانے دے رکھے تھے کہ ان کی چابیاں ایک طاقتور جماعت بمشکل اٹھا سکتی تھی.
इस कालो लहू कौमू ला तफरा, जब उससे कहा उसकी कौम के लोगों ने कि इतराओ मत, इन्नल्लाह ला युहिब्बुल फरीखीन, बेशक अल्लाह ताला इतराने वालों को पसंद नहीं करता। अब यहाँ पर कारून का जिक्र आ गया। इस सूरह में मूसा अलैहिस्सलाम की बहुत बड़े हिस्से में स्टोरी है, बीच में तौहीद और शिर्क के मुतालिक ज़ोरदार बयान के बाद फिर से कौम मूसा के एक फ़र्द कारून की छोटी सी स्टोरी है। कारून नाम से आप वाकिफ़ होंगी और तौरात में इसका नाम कोरा आता है, तो वो लैंग्वेज का ही फ़र्क है, यानी वो कारून ही है। तो कारून मूसा अलैहिस्सलाम की कौम से कहा गया, मतलब कि ये बनी इसराइल से था, ये किप्टी नहीं था, ये इसराइली था। लेकिन कुछ गद्दार लोग होते हैं ना कौम के, कि दौलत की वजह से जो रूलर पार्टी होती है उसके साथ एसोसिएट हो जाते हैं। जैसे इस मुल्क में भी ऐसा बिल्कुल हुआ है ना, जब ब्रिटिशर्स रूल कर रहे थे तो कितने हिंदुस्तानी गद्दार टाइप के उनके बड़े बड़े ओहदों पर थे ना, तो ऐसे ये गद्दार टाइप का शख्स था। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम से था, और सिर्फ कौम से नहीं था, मूसा अलैहिस्सलाम का कज़िन था, चचा का बेटा था, दादा पे इन दोनों की प्रोजनी, इन दोनों की शजरा नसब दादा पे जाके मिल जाता है। दोनों के वालिद अलग अलग हैं, दोनों सगे भाई हैं और दादा दोनों के कॉमन जो मतलब शजरा अवेलेबल है ये कारून और मूसा अलैहिस्सलाम का, तो वो एक दादा के दोनों पोते हैं, कज़िन था, सगा चचाजात भाई था। और वो फिरौन के हुकूमती काम करता था और वहाँ पे एक पोजीशन होल्डर था, और अल्लाह ने उसको इतना नवाजा था कि उसको कुरान ने ऐसे मेंशन किया कि उसके जो ख़जाने थे उसकी चाबियों का बोझ मुश्किल से एक अच्छी खासी छोटी जमात, उस्बा वर्ड आया है, उस्बा मीन्स एक छोटी जमात को कहते हैं, कुछ लोग जो हों 10-20, 15-20 लोग, 30 लोग, इतनी बड़ी कोई जमात उसकी चाबियों का बोझ उठाने में मशक्क़त में पड़ जाती थी, मुश्किल से उठा पाती थी। इसको हरगिज़ मुबालगा मत समझिए, अभी की चाबियों की बात ही नहीं हो रही है, अभी तो डिजिटल लॉक्स हैं और छोटे छोटे ताले हैं, छोटी छोटी चाबियाँ हैं, तो आपको लगेगा चाबियों के बोझ से कौन थकेगा, एक जमात, एक इंसान अकेला नहीं, कई लोग थक जाएँ उठाने में। अभी के हिसाब से आपको सोचना नहीं है, आपको 3,500 साल पहले के हिसाब से सोचना है। सिर्फ फ्यू 100 ईयर्स पीछे आप जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि वो महलों की और तिजोरियों की और वो फाटकों की चाबियाँ इतनी बड़ी होती थी, कई म्यूजियम्स में रखी हुई हैं, इतनी बड़ी होती थी कि उसको कंधे पे रखा जाए, लाइक कोई लाठी लिए हो इंसान या कोई बड़ी स्टिक लियो तो उसको उठाने में मुश्किल होगी तो कंधे पर रख लेगा, इतनी भारी चाबियाँ। ये तौरात में भी कुछ पहले के बयान में है और कुछ म्यूजियम्स में बड़ी चाबियाँ रखी हुई हैं, ठीक है। तो आप इमेजिन करिए उस टाइम के ख़जाने, उस टाइम के दरवाजे, उस टाइम के लॉक्स और उसकी कीज़, यानी कई 2-3 लोग पकड़ के उसको खोलें, इमेजिन करिए, इतनी बड़ी बड़ी चाबियाँ, बड़े बड़े रॉड्स और बड़ी बड़ी चाबियाँ, इतनी बड़ी चाबियों में अब कहीं मुबालगा महसूस होता है कि उसके पास जितने माल था और फिर जितने दफ्तर होंगे उसके, वो सब लॉक में रहते होंगे, तो वो सारी चीज़ की चाबी, उन सारे रूम्स की, उन सारी जगहों की जो चाबी थी वो कितनी ज़्यादा सी होगी, और फिर जाहिर है एक आदमी से तो हैंडल ही नहीं होगी, इतनी बड़ी बड़ी चाबियाँ लोग कंधे पर रख के चलना पड़े। तो अब कहीं मुबालगा नहीं, कुरान मुबालगे से काम ही नहीं लिया गया है, अल्लाह ताला ने हक बात पेश की है, जिसको शक हो वो मुबालगा करे, मुबालगा समझे, और तब तक समझे जब तक उसको तारीख का मुताला नहीं किया। तारीख का मुताला करेंगे अभी वाजे हो जाएगा कि एक्चुअली चाबियाँ इतनी बड़ी होती थी, इतने बड़े बड़े दरवाजे होते थे, लकड़ी के दरवाजे होते थे, लकड़ी के लॉक्स होते थे जो लोहे की चाबियों से खुलते थे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये मूसा की कौम से था लेकिन उसने बगावत की, वो उनसे अलग होकर मतलब मालदार पार्टी से मिल गया और उस दुनिया का परस्तार था, तो उसकी दौलत को इस तरह से मेंशन किया गया ताकि आगे की पूरी बात इंसान अक्ल और बसीरत से देखे और समझे। तो जब एक दिन अपने लोगों के दरमियान में वो निकला, जब उसकी शान और
उसके साथ निकला, तो बनी इसराइल में से ही कुछ सलीमुल फितरत लोग भी थे। सब लोग एक तरह के तो नहीं होते, सब लोग इसके तरह के थोड़ी थे। तो इसराइली जो समझदार थे, अक्ल और फितरत पे थे, तो उन्होंने कहा कि ला तफरह, इतराओ मत, फूलो मत। जैसे इंसान जब ज़्यादा अपनी शान में होता है या किसी खुशी में होता है तो सीना चौड़ा करके चलता है, उसको कहा नहीं नहीं इतराओ नहीं, अल्लाह ताला इतराने वालों को पसंद नहीं करता। इतनी ज़्यादा मतलब अकड़ और फूलना अच्छा नहीं है। रब तगफी माता का अल्लाह दार आखिरा, और जो कुछ अल्लाह ने तुम्हें दिया है उससे दार आखिरत हासिल करने की कोशिश करो। वला तनसा नसीबक मिनत दुनिया, और मत भूलो तुम दुनिया में अपना हिस्सा। वहासिन का महसन अल्लाह इलैक, और लोगों के साथ एहसान करो जैसा अल्लाह ने तुम्हारे साथ एहसान किया। वला तबगिल फसाद फिल अर्ध, इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुफ्सिदीन, और ज़मीन में फसाद मत मचाओ, यकीनन अल्लाह फसाद मचाने वालों को पसंद नहीं करता। अब उन लोगों ने कई बातें कहीं, बहुत अहम बातें, पांच बातें हैं, ज़रा नोटिस करिएगा। सबसे पहले कहा फूलो मत, इतराओ मत, अल्लाह ताला इतराने वालों को पसंद नहीं करता। फिर उसके बाद कहा कि अल्लाह ने जो कुछ तुम्हें दिया है उससे दार आखिरत बनाने की कोशिश करो। यानी जितने भी अमीर लोग हैं, आप सभी अमीर हैं माशाल्लाह, जितने अमीर लोग हैं वो इन बातों, इन पांच बातों को ध्यान हमेशा दें कि अगर उस दौलत के नुकसान से बचना है, उस दौलत की तबाही से बचना है, दौलत ही तबाही का वजह ना बन जाए, उसके लिए पांच बातें करेंगे, कभी भी दौलत तबाहकुन नहीं रहेगी। नंबर एक, इतराना नहीं है। नंबर दो, जो कुछ दिया है उससे आखिरत कमाने की कोशिश करें। कुछ ऐसे भी लोग हैं, यहाँ पर भी हैं, जो दौलत चाहते हैं लेकिन इसलिए चाहते हैं कि हम इतना खर्च करेंगे अल्लाह की राह में और इतने अच्छे अच्छे काम करेंगे कि आखिरत बन जाएगी। तो दौलत अगर दिया हो तो उसको वहाँ जमा करें, आखिरत में जमा करें, मसला ही नहीं है, अब वो दौलत तबाहकुन नहीं रहेगी। तीसरी चीज़ उसकी कौम ने सजेस्ट की, वला तनसा नसीबक मिनत दुनिया, कि दुनिया में अपना हिस्सा मत भूलो, यानी तुम अपने पर भी खर्च करो। तौरात से पता चलता है, बुक ऑफ नंबर्स में ये सारी स्टोरी है, पता चलता है वो बड़ा कंजूस भी था। कुछ लोग, दौलत भी बहुत होती है लेकिन बखीली भी करते हैं, दूसरे के ऊपर खर्च करने से बखीली करते हैं, कभी अपने ही फैमिली के ऊपर खर्च नहीं करते हैं। तो कहा गया कि अपना हिस्सा मत भूलो, अपने, अगर देखिए ध्यान दीजिएगा, अगर दौलत है, आप जेब ज़ीनत इख्तियार करें, आप अच्छी तरह रहें, आप एसी लगाएं घर में, कोई मसला ही नहीं है, मसला नहीं है। मसला तब शुरू होगा जब आप अपने से नीचा किसी को समझने लगेंगे, अपने को ऊपर बड़ा ऊंचा समझ, मसला तब शुरू होगा, ठीक है। उसके बगैर आप अपने ऊपर भी खर्च करें मसला नहीं है, बल्कि इट्स रिकमेंडेड कि आप अपने ऊपर भी खर्च करें, ऐसे ना हो करोड़ी माल की तरह, ठीक है। तो का अपना हिस्सा मत भूलो, अपना हिस्सा मत भूलो का एक पहलू और भी है, वो ये कि तुम्हारा हिस्सा तुम्हारी ज़रूरत भर तक है, बाकी तुम्हारे माल में दूसरों का हिस्सा है। डिड यू गेट दिस अर्लियर? गरीबों का, मोहताजों का, मिस्किनों का, रिश्तेदारों का और बेवाओं का, यतीमों का, सवाल करने वालों का, मुसाफिरों का, इन सब का भी हिस्सा है। अल्लाह ने बाकियों का हिस्सा तुम्हारे में मिला के तुम्हें दिया हुआ है, तो अपना हिस्सा मत भूलो, अपने भर का यूज़ करो, बाकियों का हिस्सा बाकियों तक पहुंचाओ, ये भी पहलू है। और अपना हिस्सा मत भूलो मतलब अपने ऊपर भी खर्च करो, ये दोनों तरह से समझ सकते हैं। तो तीसरी बात ये हो गई। चौथी बात, वहासिन का महासन अल्लाह इलैक, और एहसान करो जिस तरह अल्लाह ने तुम्हारे साथ एहसान किया है, तो तुम्हें बगैर इसके कि तुम मुस्तहक थे तुम्हें दिया है, तुम अल्लाह के कोई भी चीज़ का क्लेम नहीं कर सकते कि इसका मेरा हक बनता था कि मुझे दिया जाए, कर सकता है कोई? सब अल्लाह का फजल है ना। तो दूसरों के साथ भी तुम फजल से पेश आओ, एहसान करो, अल्लाह ने तुम्हारे पर एहसान किया है, तुम दूसरों के साथ एहसान करो, झिड़को और दुदकारो नहीं गरीबों को। पांचवी बात, वला तबगिल फसाद फिल अर्ध, कि ज़मीन पर फसाद मत मचाओ, अल्लाह फसादियों को पसंद नहीं करता। दौलत से ही इंसान फसादी बन जाता है कई बार, अपनी दौलत का गुरूर है, फिर अपनी दौलत का इस्तेमाल दूसरों को, वो दूसरों के ऊपर जुल्म करने में हो गया, वही दौलत तबाही की वजह। ये पांच चीज़ें याद रहेंगी तो आपकी दौलत अच्छी है,
मुबारक हो आपकी दौलत। ये पांच चीज़ें भूले, इनमें से कहीं गड़बड़ आएंगे तो ये दौलत ही तबाही की वजह बन जाएगी। तो उसकी कौम के बड़े समझदार लोगों ने बड़ी बसीरत के साथ ये पांच बातें कहीं उससे, और कुरान ने उसको जगह दी कि वो रहती दुनिया तक लोग उससे सीखें। नंबर 78 قال انما اوتيته على علم عندي, उसने कहा कि मुझे तो ये सब कुछ मिला है उस इल्म की बुनियाद पर जो मेरे पास है। اولم يعلم ان الله قد اهلك من قبله من القرون من هو اشد منه قوه واكثر جمعا, क्या उसे मालूम नहीं कि अल्लाह उससे पहले कितनी ही कौमों को हलाक कर चुका है जो ताकत और माल असबाब की फरावानी में उससे कहीं बढ़कर थीं। वला युसलु अन दुनूबिहिमुल मुजरिमून, और मुजरिम लोगों से उनकी खताओं के बारे में पूछा भी नहीं जाता। अब देखिए, मगरूर इंसान, दौलत में के गुरूर में चूर इंसान हमेशा ही ये समझ बैठता है कि जो कुछ है उसके इल्म, उसकी सलाहियत, उसके प्लानिंग्स, उसके दिमाग की वजह से उसे मिला। हमेशा ही गाफिल इंसान ये समझ बैठता है। उसने भी कहा मेरे इल्म की बुनियाद पर मिला है। तो आज देखिए, कुछ तो माएँ भी इतना भूलने लगती हैं बच्चों की, थोड़ा सा अच्छी जगह सेट हो जाते हैं तो कहते हैं मैंने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं, हमने अच्छी तालीम दिया है, हमारी कुर्बानियों का नतीजा है। फिर बोलेंगे बच्चे हमारे इतने स्किल्ड हैं, उनकी स्किल की वजह से वहाँ पहुँचे हैं, और दूसरों को हकारत से देखने लगते हैं। तो अल्लाह ताला वाजी कर रहे हैं कि ये अल्लाह का फ़ज़ल है, अपने तरफ मंसूब नहीं करना चाहिए कि हमारी मेहनत का फल है या अपनी अक्ल और प्लानिंग और लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म प्लानिंग की मेरे पास ऐसी स्किल है जिसकी वजह से मिला है। नहीं, अल्लाह ताला ने इसका जवाब ये दिया कि तुम्हें मालूम नहीं है, उसे मालूम नहीं था कि कितनी ही कौमों को जो इससे बहुत ज़्यादा मालो असबाब और फरावानी स्किल सलाहियत और कल्चर और तहजीब में बहुत आला दी, सबको अल्लाह ताला ने तबाह कर दिया। किस बात का गुरूर है, किस बात की बड़ाई है? जब हम अपनी बड़ाई समझ रहे होते हैं उस वक्त हम ये मतलब जाहिर कर रहे होते हैं कि हम अल्लाह को पहचाने ही नहीं हैं, क्योंकि बड़ाई सिर्फ अल्लाह को जेब देती है। तो अल्लाह ताला के सामने जो जिसने सर उठाया वो अपनी पूरी दौलत के साथ गया है, पूरी पूरी कौम गई है, तो अब किस बात की बड़ाई और किस बात का गुरूर है इंसान के पास? और अल्लाह ताला ने कहा कि मुजरिमों से उनकी खताओं के बारे में पूछा नहीं जाता, यानी जब अल्लाह को उनको सज़ा देना होता है तो ये पूछते नहीं है तुम्हारी ये गलती है ना तो क्या तुम्हें सज़ा दे दी जाए, पूछा नहीं जाता है। अल्लाह ताला बस सज़ा सादिर फरमा देते हैं, हुक्म देते हैं और वो हो जाता है। फ़ख्र अजाला कौमी फीसी न थे, फिर एक दिन वो निकला अपनी कौम के सामने अपने पूरे ठाट बाट में। قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون, कहा उन लोगों ने जो ख्वाहिशमंद थे दुनियावी ज़िंदगी के कि काश ये सब कुछ हमारे लिए होता जो कारून को मिला है। इन्नहु लदू हज़्ज़िन अज़ीम, यकीनन वो बहुत बड़े नसीब वाला है। एक दिन कारून अपने को शो करता हुआ, हाँ, पूरे अपने शाहाना लिबास में होगा, और उसके बाइबल मानते कितने लोग 250 लोग उसको फॉलो कर रहे थे, 250 लोग बनी इसराइल में से गद्दार थे और जो कि कारून के साथ फिरौन के से मिल चुके थे। तो बड़ी शान के साथ, जब जैसे नेता लोग निकलते हैं ना, आगे कितनी गाड़ियाँ होती हैं पीछे कितनी गाड़ियाँ होती हैं, बैठे सिर्फ एक ही गाड़ी में रहते हैं, सारी गाड़ियों में बैठे रहते हैं क्या? अभी पूरा काफिला दिखाना रहता है, खाली शान ही तो दिखाना रहता है और क्या दिखाना रहता है ना? गनर तो उनके बगल में पास में बैठा रहता है उनको प्रोटेक्ट करने वाला, और उनके कारों में जो वो बुलेट प्रूफ ग्लासेस लगे होते हैं, फिर आगे पीछे गाड़ी का काम क्या है भाई, शान है। इसी तरह शान से पिछले टाइम के लोग अपने वाले शान में निकलते थे, उनको उनकी सवारी दूसरी होती थी, उनके सराउंड करने वाले पीपल अलग होते थे, अलग लिबास में होते थे, गन नहीं होती थी उनके पास, लेकिन सराउंड करके खाली शान बढ़ाते थे। तो वो बड़ी शान के साथ निकला, तो जो लोग कमज़ोर तबीयत के मालिक थे, माफ़ करिएगा, कमज़ोर जो लो साइकोलॉजी पीपल थे, उनके तो राल टपकने लगा, हाँ क्या शान, बड़ी किस्मत का बुलंद है, ऐसे कहने लगे, और बड़ा ही किस्मत वाला है, काश हमें भी वो मिला होता जो कारून को मिला है।
आपको पता है हर सोसाइटी में हर दौर में ऐसे लोग एग्जिस्ट करते हैं, जैसे ही अमीर लोगों को देखते हैं बस काश हमें मिला होता, बस यही बात उनके मुंह से पट से निकल जाती है। वक़ाल लज़ीना उतिल इल्म, और कहा उन लोगों ने जिन्हें इल्म अता किया गया था, वैलकुम सवाबुल्लाहि खैर लिमन आमना व अमिल सालिहा, अफसोस है तुम पर, अल्लाह का सवाब कहीं बेहतर है उस शख्स के लिए जो ईमान लाया और उसके उसने नेक अमल किए। हमाय लक्का इल्ला साबिरून, और वो नहीं मिलेगा मगर उन लोगों को जो सब्र करने वाले हैं। अब देखिए इसके कंट्रास्ट में जो कुछ समझदार लोग थे उनको कहा उतुल इल्म, इल्म वाले। अब यहाँ इल्म, कुरान ने इल्म जहाँ पे भी कहा है वो हकीकी इल्म की बात की है, ये सुपरफिशियल नॉलेज नहीं जो जो लोग कुछ डिग्रीज हासिल करके इल्म ले लेते हैं, वो हकीकत का इल्म, बसीरत हो जिसके साथ और चीज़ों को जिस चीज़ों की हकीकत को पहचानता हो, चाहे रैपर्स कितने गोल्डन हो और गोल्डन रैपर को हटा के अंदर की कबात देख सके, उसको कहा गया इल्म वाला, उसके पास इल्म है। तो उन लोगों ने उन्हीं बन इसराइल में से अपने लोगों में शान दिखाने के लिए निकला था ना, तो कहा हाय अफसोस तुम कैसी बात कर रहे हो, ये मतलब इतनी शान को उन्होंने एकदम नकार दिया और कहा अल्लाह के यहाँ का जो सवाब है वो बहुत बेहतर है, तो जो लोग ईमान लाएंगे अमल करेंगे जो आमाले सालिहात के बदले मिलेगा वो इससे बहुत बेहतर है, तुम कैसी बात कर रहे हो। हाँ ये ज़रूर है कि ये सब्र करने वालों को मिलेगा, सब्र ये भी है कि जब किसी को बहुत देखा जाए इतना खुश तो अपने आमाल के जो अपने आमाल है उसके अज्र पे साबित कदम रहे इंसान और निगाहें उसकी वहाँ टिकी रहें, तो सब्र ये है उस टाइम का। तो कहा नहीं ये मिलने वाला है सिर्फ सब्र करने वालों को, जैसे राल टपकाते फिरते हैं वो थोड़ी ना साबिर हैं। फ़खसक नबी वबिदा रही लौट, और हमने उसे और उसके महल को ज़मीन में धंसा दिया। फ़मा कान लहू मिन फियतिन यंसुरूनहू मिन दूनिल्लाह, तो अल्लाह के लिए ना तो कोई ऐसा लश्कर था जो उसकी मदद करता अल्लाह के मुकाबले में। वमा काना मिन अल मुंतसरीन, और ना वो खुद इस काबिल था कि बदला लेने वालों में हो जाता। ये हो गया स्टोरी का एंड। क्या कहा गया, पूरी शान के साथ निकला था, और अगर तौरात की माने तो ये जिस दिन का केस था उसी दिन मुमकिन तौर से अगला दिन होने से पहले उसी दिन मुमकिन तौर से रात ही में वो पूरा उसके वो 250 पीपल अकॉर्डिंग टू द बाइबल ओल्ड टेस्टामेंट बुक ऑफ नंबर्स 250 पीपल वो सब के सब वो ज़मीन में धसा दिए गए, सारा उनकी शान और शौकत वो ज़मीन खा गई। और अल्लाह ताला ने कहा कि कोई बचाने और पूरा लश्कर यानी उसका 250 लोग या पूरा फिरौनी लश्कर बचा नहीं सका उनको, अल्लाह का फैसला था ज़मीन में धंस जाए अपनी पूरी शान और शौकत के साथ। अभी फ्यू आवर्स पहले उस हिसाब से एक दिन भी नहीं हुआ था, 24 घंटा जिसको हम लोग कहते हैं उस टाइम से तो घंटे डिवाइडेड नहीं थे, उससे भी पहले पहले अभी सब देख के दीवाने हो रहे थे उसके, और उसकी सारी शान और शौकत के साथ यानी अपने पूरे ख़जाने के साथ, किसी को उस ख़जाने ने फ़ायदा नहीं दिया, उसके साथ और अपने उन लोगों के साथ जो उसके हर सही और गलत पे उसके साथ होते थे सब के सब ज़मीन में धंस गए। तो अल्लाह ताला ने कहा कोई उसकी मदद करने को नहीं आया और ना वो अपनी ही मदद आप कर सका, कोई फ़ायदा इतनी दौलत का, अल्लाह से बचा लिया उसने नहीं बचा पाया। वाजबा लजीन तमन्नो मकानो बिल अम्स यकूलून, और जिन लोगों ने कल उसके मर्तबे की तमन्ना की थी अब यूँ कह रहे थे, वही कान अल्लाह अबसत रिज़्क़ लिमन यशाउ मिन इबादिही व यक़दिर, हाय अफसोस अल्लाह ही कुशादा करता है रिस्क जिसका चाहता है अपने बंदों में से और वही तंग करता है। लौला अमन्नल्लाहु अलैना लखसफ़ बिना, अगर अल्लाह ने हम पर एहसान ना किया होता तो हमें भी ज़मीन में धंसा देता। वैकअन्नहु ला युफ्लिहुल काफिरून, अफसोस कि काफिर बिल्कुल ही फला नहीं पाएंगे। अभी देखिए अभी एक दिन पहले जो लोग उसकी चीज़ों से इतनी लालच कर रहे थे काश हमें भी दिया गया होता, फिर उसके अंजाम को देख लिया तो एकदम से स्विच हो गए, अब कहने लगे कि हाय हम इसकी तमन्ना कर रहे थे तो चला गया, और हम तमन्ना कर रहे थे लेकिन हमको अल्लाह ने बचा लिया तो ये अल्लाह का एहसान हो गया, नहीं तो हमें तमन्ना करने की वजह से अल्लाह अजाब दे देता और इन्हीं के साथ हमको भी ज़मीन में धंसा देता, तो हम अपने आप को नहीं बचा सकते थे। अब उनका नज़रिया एकदम से बदल गया, कुछ ही देर में
कुछ पहले वो उससे देख के सोच रहे थे बड़ा किस्मत वाला है, हम कहाँ ये कहाँ, अब वो सोच रहे थे अल्लाह का शुक्र हम बचे हुए हैं और ये अपनी दौलत के साथ जा चुका है। तो इस तरह से ये लोग इस दिमाग के लोग इस तरह स्विच भी होते हैं, और हो सकता है उन्होंने तौबा की होगी, हम बच गए हैं, वो ये चला गया है, अल्लाह का एहसान है हम पर कि अगर अल्लाह एहसान नहीं करता तो हमें इस फ़ानी चीज़ की आरज़ू पे अल्लाह ताला हमें भी सज़ा दे देता, लेकिन अल्लाह ने बचा लिया। तो फिसले नहीं, दौलत देखें या शोहरत देखें, कुर्सी देखें और कोई खूबसूरती देखें, फिसले नहीं, हमें भी काश। जो अल्लाह क्या मर्तबे वालों उसको देख के सोचे कि हाय इतना अमल कर रहे, काश हम भी इतना करें, तो समझ में आता है। लेकिन ये दुनियावी और फ़ानी चीज़ों के लिए हाय हाय काश काश, बहुत बहुत मतलब लो साइकोलॉजी पीपल करते हैं। आयत नंबर 83 है, तिल का दारुल आखिरत नजअलु लिल्लज़ीना ला युरीदूना उलूवन फिल अर्ध वला फसादा। यह आखिरत का घर तो हमने उन लोगों के लिए मखसूस किया है जो ना तो ज़मीन में इख्तदार इख्तियार करने के ख्वाह हैं और ना ही फसाद मचाते हैं। वला आक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन, और आखिरत की ज़िंदगी तो है ही अहले तक़वा के लिए। अल्लाह ताला ने ये कारून और उनके जैसे लोगों को ज़मीन में फंसा दिया, काफिरों की कोई फलाह कामयाबी नहीं। फलाह किसके लिए है? जो लोग ऐसे हैं जो उलूवन फिल अर्द नहीं चाहते हैं, ज़मीन में बड़े हो के रहना नहीं चाहते हैं, अपनी बड़ाई नहीं चाहते हैं, अपना मतलब मर्तबा नहीं चाहते हैं, अपनी पोजीशन अपना कॉलर ऊंचा नहीं करना चाहते हैं, यानी हम्बल होते हैं और ना ही फसाद मचाना चाहते हैं। फसाद इससे फसाद बरपा होता है ना, जब इंसान खुद बड़ा बनने की कोशिश करता है तो उस बड़ा बनने में जितनी चीज़ें आड़े आ रही होती हैं उनके ऊपर जुल्म करना शुरू कर देता है, फिर रुए ज़मीन फसाद से भर जाती है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं आखिरत की ज़िंदगी तो अहले तक्वा के लिए है, जिनके दिलों में तक्वा होगा वही आखिरत में कामयाब होगा। दिलों से तक्वा खाली हो तो फिर ज़ाहिरी आमाल भी उसे बचा नहीं सकते। मंजाब हसनति फलहु खैरुम मिन्हा, जो कोई नेकी लेकर आएगा तो उसके लिए बदला होगा। व मंजाब सैयति फला युजज़ल्लज़ी अमलु सैयात इल्ला मा कानू यअमलून, और जो कोई बुराई लेकर आएगा तो बुराइयों का इर्तिकाब करने वालों को बदला नहीं दिया जाएगा मगर वही कुछ जो कुछ वो करके लाएंगे। फरमाया कि फलहु खैरुम मिन्हा, जो नेकी लेकर आएगा उससे बेहतर बदला उसे मिलेगा और जो बुराई करेगा उसके बराबर मिलेगा। तो एक तो यहाँ पर नेकी और बदी के बदले का बहुत साफ बयान है, बहुत ही खुशखबरी वाली बात है, बहुत ही साई ऑफ रिलीफ है कि अल्लाह ताला नेकी का अज्र बढ़ा के देता है और बुराई का अज्र उसके बराबर देता है, मल्टीप्लाई करके नहीं देता है। तो नेकी का जो बदला है वो मिनिमम जो मल्टीप्लाई होता है वो 10 times है। मिनिमम कितना है? 10 times, ये बिल्कुल ही मिनिमम है, इससे कम नहीं होता। हर नेकी का कम से कम बदला 10 गुना है, ज़्यादा से ज़्यादा की कोई लिमिट नहीं है, 700 गुना या उससे भी ज़्यादा। कई मकाम से जाहिर होता है कि शायद उससे भी ज़्यादा, जैसे सूरह बकरा की 261 में है कि और अल्लाह ताला जिसको चाहे और बड़ा कर दे, यानी 700 गुने पर भी बड़ा कर दे। और रोज़े का तो बदला अल्लाह के पास है, कुछ मेंशन ही नहीं किया गया कितना कितना कितना, बहुत बहुत बहुत। अब बुराई इंसान के ऊपर अल्लाह की इतनी रहमत है इस रूल की वजह से कि गुनाह करने के बाद सिर्फ एक बदी का बदला एक ही है और मल्टीप्लाई करके नहीं मिलेगा। इतने बड़े बड़े ऑफर्स हैं नेकी करने में, जल्दी करने का शौक़ पैदा नहीं होता। अभी बाय वन गेट वन फ्री ऑफ़र आ जाए, यहाँ 10 तो बिल्कुल ही है, बाय वन गेट 10 ठीक है, गेट 9, लेकिन अब कोई हम कोई कंपनीज या कोई सुपर मार्केट्स में या मॉल्स में कोई ऑफर आ जाता है, बाय वन गेट वन दौड़ लगा देते हैं। यहाँ ये इतना बड़ा बड़ा 700 times और मोर देन 700 times का ऑफ़र है, कोई जल्दी नहीं है नेकी में, ये हमारा हाल है। अल्लाह ताला रहम करे और बसीरत नसीब करे।
الذين فرض علي عليك القران لردك الى معاد اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس نے آپ پر یہ قرآن کی ذمہ داری ڈالی ہے وہ آپ کو پہنچا کر رہے گا اس ایک لوٹنے کی جگہ کو قل رب يعلم من جاء بالهدى ومن هو في الضلال المبين آپ کہہ دیجئے کہ میرا رب خوب جانتا ہے کون ہدایت لے کر آیا اور کون ہے کھلی گمراہی میں پڑا ہوا. کچھ مفسرون کہتے ہیں یہ آیت ہجرت کے متعلق ہے اور مکہ میں پلٹنے کی بات ہو رہی ہے کہ جو آپ پر یہ قرآن کی ذمہ داری ڈالی ہے فرض علی کے قرآن آیا ہے قرآن فرض کیا آپ پر. قرآن فرض کیا کا مطلب یہی ہوا آف کورس کہ قرآن کا پیغام کو پہنچا دینا فرض کر دیا. اس میں بڑی کٹھنائی ہے اس کی وجہ سے شہر مکہ بھی چھوڑنا پڑا. تو کچھ مفسرون کا کہنا ہے کہ مکہ سے نکل ہجرت کے ٹائم یہ آیت نازل ہوئی ہے راستے میں اور کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم تم کو پلٹا لائیں گے مکہ میں. لیکن بعض مفسروں نے سخت اختلاف کیا اس بات سے اور کہا کہ ہرگز نہیں, پلٹا لینے کی جگہ یہاں پر مراد ہے آخرت میں جنت اور مقام محمود اور وہ شان جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی جائے گی. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ جانتا ہے جو ہدایت پر ہے اور گمراہوں کو بھی جانتا ہے, مطلب کہ آپ کی خواہش ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اور یہ نہیں مانتے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ دلوں میں ہدایت کی طلب کس کی ہے اور کس کون طلب ہدایت رکھتا ہی نہیں ہے. تو یہ اللہ کا کام ہے کہ ہدایت دے, تو اللہ کی سنت ہے طالب ہدایت کو ہدایت دیتا ہے. وما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو تو کوئی توقع نہیں تھی کہ آپ پر کتاب القا کی جائے گی. الا رحمت من ربک یہ تو محض آپ کے رب کی رحمت ہے. فلا تکونن ظہیرا للکافرین پس آپ کافروں کی پشت پناہ نہ بنیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ بہت طرح کے بہتان تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں سے لکھ لائے ہیں, کہیں عجمی غلام چھپا رکھا ہے, کہیں یہودی غلام ہے آپ کے پاس بہت سارا. تو اللہ تعالیٰ خود جواب دے رہے ہیں, ایڈریس ایسے ڈائریکٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے, ان ڈائریکٹ میں سنانا کفار کو مقصود ہے کہ آپ کو تو توقع تک نہیں تھی کہ آپ کے اوپر قرآن نازل ہو جائے گا. یعنی آپ جب بے چین ہو کہ بہت سارے سوالوں کا جواب مانگ رہے ہیں, 40 سال تک آپ کو خیال نہیں گزرا تھا سوالوں کے جواب آپ چاہ رہے تھے, بہت سارے غار ہرا میں جا رہے تھے, تب تک آپ کو کوئی توقع تک نہیں تھی کہ غار ہرا میں کوئی فرشتہ آ کے آپ کو نبی ڈکلیئر کر دے گا. تو اللہ تعالیٰ جواب دے رہے ہیں سامنے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایڈریس کر کے, بٹ وہ جو مخالفین اور اعتراض کرنے والے آنکھ کے اندھے دماغ کے اندھے ہیں ان کو جواب ایکچولی دیا جا رہا ہے کہ یہ تو آپ کے رب کی رحمت ہے اور بس آپ کافروں کے پشت پناہ نہ بنیں. اسی سورہ میں موسیٰ علیہ السلام کو بھی جو رسالت دی گئی اس کا ذکر ہے نا, تو اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کو بھی بالکل ہی نہیں پتہ تھا کہ یہ سفر پہ نکلے اپنی فیملی کو لے کر بیک ٹو ایجپٹ اور راستے میں رسول بنا دیے جائیں گے. ان کو بھی کانوں کان خبر نہیں تھی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی خبر نہیں تھی. اللہ کی رحمت ہے, رسولوں کا چناؤ اللہ کی طرف سے ہے. ولا یصدنک عن آیات اللہ بعد اذ انزلت الیک اور وہ آپ کو روک نہ سکیں گے اللہ کی آیات سے اس کے بعد کہ وہ آپ پر نازل کر دی گئی ہیں. ود الا ربک ولا تکونن من المشرکین اور اپنے رب کی طرف دعوت دیتے رہیے اور شرک جیسے گناہ جرم کا شائبہ تک اپنے قریب مت آنے دیجیے. اب دیکھیے اگر آپ لوگ کلام کی پہچان کر چکے ہیں تو اب دیکھیے ایک دم کنکلیوژن کی طرف بڑھ رہی ہے نا بات, ایک دم کنکلیوڈنگ آیات فیل ہو رہی ہے نا, یہ سیکنڈ لاسٹ آیا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو آپ اسے روک نہیں سکیں گے کہ اللہ کی آیات اسے کے بعد اس کی کہ آپ نازل کر دی گئی. یہ اللہ کا مرضی ہے, اللہ کا چناؤ ہے, اللہ کی پورا پلان ہے, اس کے حساب سے آپ کو قرآن دیا جا رہا ہے اور اللہ تعالیٰ پر وہ نازل کر رہا ہے اور قبائلی عصبیت کی بنیاد پر یہ چاہے جتنا برا ماننے کوئی روک نہیں سکتا. اور اس لیے آپ کا کام ہے دعوت دیتے رہیے اور شرک کا شائبہ تک اپنے اوپر نہ آنے دیجیے. مطلب ایسا ہرگز نہیں تھا معاذ اللہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شرک کا خطرہ تھا, نہیں. اللہ تعالیٰ مشرکین سے اتنا ناراض ہے, یہ پورے ابھی پیچھے کی آیات میں آپ نے دیکھا کہ کس درجے میں شرک کی مذمت تھی اور توحید کے اثبات تھا. تو اللہ تعالیٰ ان سے اتنا ناراض ہے کہ وہ بات ان سے ڈائریکٹ خطاب کر کے بھی نہیں کرا ہے. اکثر مفسرون اسی طرف جاتے ہیں کہ ایسے مواقع پہ اتنا ناراض رہتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ وہ ان سے ڈریس کر کے بات بھی کرنا پسند نہیں کرتے. جب آپ لوگ بھی تو کسی سے ناراض ہو جاتے ہیں نا, تو
अपने अबू से कह दो कि ऐसा है, डायरेक्ट बात नहीं करते ना, जब हस्बैंड से भी नाराज़ हो जाते हैं तो किसी से जब इंसान नाराज़ हो जाता है तो डायरेक्ट खिताब भी नहीं करता ना, तो अल्लाह ताला मुश्रिकीन से इतना नाराज़ है कि अपने नबी को कह कह के कह रहे हैं, मतलब ये शिर्क में मुलव्वस हैं। आप सुना दीजिए इनको कि शिर्क के शायबा तक से भी मैं पाक हूँ। अल्लाह ताला अल्लाह इलाहना अखर ला इलाहा इल्लहू, और मत पुकारिए अल्लाह के साथ किसी दूसरे को माबूद, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजह, हर चीज़ फना होने वाली है सिवाय उसके चेहरे उसकी ज़ात के। लहुल हुक्म व इलैहि तुरजऊन, फरमा रवाई उसी की है और उसी की तरफ तुम सब लौटा दिए जाओगे बेशक। और फिर तौहीद के इस बात के साथ ये सूरह मुकम्मल हो रही है कि कोई मतलब मत पुकारो अल्लाह के साथ किसी को भी शरीक माबूद, और सिर्फ़ और सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही है और वो अल्लाह ताला है, और किसी को भी मतलब एसोसिएट किया जाएगा अल्लाह ताला से तो वो भी फ़ानी है ना, हर चीज़ फ़ानी है सिवाय अल्लाह की ज़ात के। तो फ़ानी को क्या पुकारना है, फ़ानी से क्या उम्मीदें वाबस्ता रखना है, जो वो फना हो जाएगा तो अपना अपना डिफेंस कैसे करेगा, तुमको तुम्हारा डिफेंस कैसे करेगा। तो सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात, अल्लाह का चेहरा, अल्लाह के मुबारक ज़ात ही उस फना से बचने वाली, और कोई भी चीज़ फना से बचने वाली नहीं है। और हुक्म भी सिर्फ़ उसी का है और उसी की तरफ लौटाए जाओगे। ये रीज़न दिया गया है क्यों अल्लाह की इबादत करो, क्योंकि हाकमियत उसी की है नंबर एक, नंबर दो पलट के तुम्हें उसी की तरफ जाना है। तुमसे बड़ा बेवकूफ़ कौन होगा कि जहाँ पलट के जाना है उसको नाराज़ करके बैठ गए, और वहाँ पलट के जाने के अलावा कोई रास्ता भी नहीं है कि कहीं से कट निकाल के तुम दूसरी रोड पकड़ लोगे, तुम्हें तुम बाउंड हो कि वहीं पलट के जाओगे। तो कैसी बेवकूफ़ी है कि अल्लाह को ही नाराज़ कर बैठो शिर्क करके। इसके साथ ही यह सूरह कसस यहीं पर मुकम्मल होती है। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम व आख़िरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।